अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई एम यूर डिजिटल मेंटेनेंस हेल्पर। दोस्तों, मेरे पास ये लैपटॉप है HP 15 8th जनरेशन 4 GB ग्राफिक के साथ और M2 SSD के साथ। इसका कीबोर्ड चेंज करना एक टफ जॉब है। आज मैं आपको इसके बारे में गाइड करूंगा और इसकी डिसअसेंबली और इसका रिव्यू भी करवाऊंगा। लेट्स सी।